सब्सक्राइब करें मेरे चैनल मोहिनीज मील हब को और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहिनी सागर और आपका मेरे चैनल मोहिनीज मील हब में स्वागत है। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ चिकन कोफ्ता करी की रेसिपी, जिसे मैंने अपने स्टाइल में इम्प्रोवाइज करके बनाया है। आई होप आज की मेरी बनाई हुई रेसिपी आप सभी को अच्छी लगे। तो चलिए देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाना है। चिकन कोफ्ता करी बनाने के लिए सबसे पहले हम अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची, प्याज और हरे धनिये का पेस्ट बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पे हाफ कप हरा धनिया लिया है, एक मीडियम साइज का प्याज, 4 से 5 लहसुन की कलियां, 2 से 3 हरी मिर्ची और 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है मैंने। तो इन सबको हम ब्लेंडिंग जार में डालेंगे। तो सारी चीजों को मैंने ब्लेंडिंग जार में डाल दिया है और अब हम इस ब्लेंडिंग जार में ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, ताकि ये मसाला बिल्कुल आसानी से पिस जाए। तो ये मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। जार का ढक्कन लगाएंगे और अब हम इसे एक फाइन पेस्ट बनाएंगे। फाइन पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। तो देख सकते हैं आप, इस तरह से आपको पेस्ट को बनाना है। पेस्ट जरा सा भी दरदरा नहीं होना चाहिए। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं एक कटोरी में। तो ग्रीन पेस्ट हमने बना लिया है, इसे मैंने कटोरी में निकाल लिया है, साइड में रखेंगे इसे। और अब इस ब्लेंडिंग जार में हमें काजू और प्याज का एक फाइन पेस्ट बनाना है। तो मैंने यहाँ पे लिया है 2 मीडियम साइज का प्याज, इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। प्याज को आपको बहुत ज्यादा फाइन काटने की जरूरत नहीं है। तो ये रफली चॉप किया हुआ प्याज हम डाल देंगे ब्लेंडिंग जार में। और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे ये 5 से 6 काजू लिया है मैंने, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है ताकि ये पीसने में आसानी हो जाए। और इसे मैंने आधे घंटे तक गर्म पानी में भिगो के छोड़ दिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए और ये आसानी से पीस जाए। तो इसे भी हम डालेंगे ब्लेंडिंग जार में और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और ब्लेंडिंग जार का ढक्कन लगा के हमें इसे भी एक स्मूथ पेस्ट बना लेना है। तो ये प्याज और काजू वाला पेस्ट हमारा बनके तैयार हो चुका है, देख सकते हैं आप। इसी से हमें चिकन कोफ्ते करी की फाइनल ग्रेवी बना के तैयार करनी है। तो इसे हम साइड में रखेंगे और अब हमें चिकन को ब्लेंडिंग जार में डाल के पीस लेना है। तो मैंने यहाँ पे लिया है 300 ग्राम बोनलेस चिकन और इसे मैंने अच्छे से धो के साफ कर लिया है। और अब इसे हम डाल देते हैं ब्लेंडिंग जार में। तो सारा चिकन मैंने ब्लेंडिंग जार में डाल दिया है। ब्लेंडिंग जार का ढक्कन लगाएंगे और अब हमें इसे भी पीस लेना है। चिकन को मैंने पीस लिया है, देख सकते हैं आप। चिकन को मैंने एकदम फाइन पीसा है। इसी तरह से आपको चिकन को पीस लेना है। तो मैंने यहाँ पे लिया है 3 से 4 चम्मच भुने हुए चने का पाउडर, यानी कि सत्तू। अगर आपको सत्तू नहीं मिलता है तो आप इसके जगह पे भुने हुए बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये ग्रीन पेस्ट जो हमने बना के रखा हुआ था। और मसालों में से हम लेंगे नमक, मिर्ची, हल्दी और गरम मसाला पाउडर। और अब हम कोफ्ते बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच। हल्दी पाउडर डाल देंगे हम इसमें आधा छोटा चम्मच और गरम मसाला पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच। ग्रीन पेस्ट हम इसमें डाल देंगे जो हमने बना के रखा हुआ है। और अब इन सारी चीजों को हमें स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब सारे इंग्रेडिएंट्स बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएंगे स्पून से, तब हम इसे हाथ से मिक्स करेंगे, क्योंकि जब हम इसमें सत्तू ऐड करेंगे तो उससे हमें एक अंदाजा लगेगा कि हमें इसमें कितना सत्तू ऐड करना है। तो अब हम इसमें ये सत्तू डाल देते हैं। तो ये 3 से 4 चम्मच मैंने सत्तू लिया है, चने का पाउडर। आप भुना हुआ बेसन भी ऐड कर सकते हैं। ये एक बाइंडिंग एजेंट है, इससे बहुत अच्छे से जो चिकन है वो बाइंड हो जाएगा। और जब आप इसे ऑयल में डीप फ्राई करेंगे तो ये जरा सा भी नहीं टूटेगा। तो मिक्सचर को मैंने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दिया है, देख सकते हैं आप।
तो थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेके हम इसे चेक कर लेते हैं कि चिकन बॉल यानी कि चिकन कोफ्ते बन रहे हैं या नहीं। तो देख सकते हैं आप, ये एकदम परफेक्ट बन रहा है। तो अब हम इसके कोफ्ते बनाना स्टार्ट करते हैं। और अब हम कोफ्ते बनाना स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेंगे और इसे बॉल के शेप का बनाएंगे। मिक्सचर आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, ना बहुत कम लेना है। बॉल आपको एकदम मीडियम साइज़ का बनाना है और इसे हम बना के रखते जाएंगे प्लेट में। तो इस बॉल को आपको मीडियम साइज़ का ही बनाना है ताकि जब आप इसे फ्राई करें तो ये अंदर से भी अच्छे से पक जाए। अगर आप बहुत बड़े साइज़ का बॉल बनाएंगे तो अंदर से चिकन एकदम कच्चा रह जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखिएगा और बॉल को मीडियम साइज़ का बनाइएगा। और अब इस सेम प्रोसेस से हमें सारे चिकन के कोफ्ते बना लेने हैं। तो ये सारे चिकन के कोफ्ते मैंने बना लिए हैं और ये आखिरी मिक्सचर जो बचा हुआ है उससे मैं बना लेती हूँ। तो ये सारे चिकन कोफ्ते बनके तैयार हो चुके हैं और अब हम चलते हैं इसे डीप फ्राई करने के प्रोसेस में। चिकन कोफ्तों को डीप फ्राई करने के लिए कढ़ाई में मैंने पहले से ही तेल को गरम कर लिया है और अब हम बारी बारी करके इसमें चिकन कोफ्ते डालेंगे। तो हाथ से इसे एक बार ऐसे शेप दे देंगे हम और उसके बाद हम इसे डालेंगे तेल में ताकि इसका एक अच्छा सा शेप आ जाए फ्राई करने के बाद। तो करीब 6 से 7 कोफ्ते मैंने तेल में डाल दिए हैं और फ्लेम को मैंने मीडियम लो किया है। कोफ्तों को आपको मीडियम लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है ताकि ये अंदर से बिल्कुल अच्छे से पक जाए। और चम्मच की मदद से आपको इसके ऊपर तेल ऐसे डाल देना है ताकि कोफ्ते चारों तरफ से अच्छे से सिक जाए। तो करीब 3 से 4 मिनट तक मैंने कोफ्तों को फ्राई कर लिया है। देख सकते हैं आप इसका कलर कितना अच्छा आया है, लाइट गोल्डन कलर का हो चुका है ये। और अब हम इन्हें बारी बारी करके निकाल लेंगे। तो सारे कोफ्ते मैंने निकाल लिए हैं और अब मैं इसमें डाल दूंगी सेकेंड बैच और इसे भी हमें मीडियम लो फ्लेम पे करीब 3 से 4 मिनट तक फ्राई कर लेना है, लाइट गोल्डन होने तक। चिकन कोफ्तों को फ्राई करते वक्त एक बात का ध्यान रखिएगा कि आपको इसे मीडियम लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है और इसे आपको हाई फ्लेम या लो फ्लेम पे फ्राई नहीं करना है। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ऊपर से ये पूरा जल जाएगा और चिकन अंदर से कच्चा रह जाएगा और अगर आप इसे लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो चिकन के बॉल्स जो हैं वो पूरे टूट जाएंगे। तो इस बात का ध्यान रखिए और इसे मीडियम लो फ्लेम पे ही फ्राई कीजिए ताकि ये ऊपर से भी अच्छे से सिक जाए और ये अंदर से भी बिल्कुल अच्छे से पक जाए। तो अब आप देख सकते हैं सेकेंड बैच भी अच्छे से फ्राई हो चुका है, इसे भी हम निकाल लेंगे प्लेट में। तो सारे चिकन कोफ्ते फ्राई हो चुके हैं, देख सकते हैं आप। और अब हम चलते हैं अपने सेकंड प्रोसेस में जहां हमें इसे टूथपिक से प्रिक कर लेना है। तो सारे चिकन बॉल्स मैंने यहाँ पे रख लिए हैं प्लेट में और मैंने यहाँ पे लिया है एक टूथपिक। तो इसे हम टूथपिक से चारों तरफ से इस तरह से प्रिक करेंगे ताकि जब हम इसे ग्रेवी में डालें तो ग्रेवी इसके अंदर आसानी से चला जाए। तो आपको इसे चारों तरफ से अच्छे से प्रिक कर लेना है। तो सारे चिकन बॉल्स को मैंने प्रिक कर लिया है, देख सकते हैं आप। और अब हमें इसे साइड में रखना है और अब हम चलते हैं अपने सेकंड प्रोसेस में जहां हम चिकन कोफ्ते की करी बना के तैयार करेंगे। तो दोबारा से हम गैस ऑन करेंगे और इस पे चढ़ा देंगे कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ 2 बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी से चिकन कोफ्ते करी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैं घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप घी का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप इसके जगह पे 2 से 3 बड़े चम्मच रेगुलर कुकिंग ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी को मैं बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाने दूंगी। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा हमें तुरंत फ्लेम को लो कर देना है क्योंकि हम इसमें खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1 तेज पत्ता और साथ ही साथ हम इसमें खड़े मसाले ऐड कर देंगे जिसमें मैंने लिया है 4 हरी इलायची, 3 लौंग, आधा छोटा चम्मच शाह जीरा, 1 दालचीनी का टुकड़ा और 1 बड़ी इलायची। तो ये खड़े मसाले हम डाल देते हैं घी में और लो फ्लेम पे आपको इसे 30 सेकंड तक फ्राई कर लेना है ताकि इन खड़े मसालों का फ्लेवर घी में अच्छे से आ जाए। लो फ्लेम पे 30 सेकंड तक जैसे ही ये खड़े मसाले फ्राई हो जाएंगे और इसमें से भीनी भीनी खुशबू आने लगेगी तब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज और काजू वाला पेस्ट। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से घी में
और फ्लेम को इस स्टेज पे हम बढ़ा लेंगे, मीडियम लो कर लेंगे और मीडियम लो फ्लेम पे हमें प्याज को 3 से 4 मिनट तक फ्राई कर लेना है। 3 से 4 मिनट तक जैसे ही प्याज फ्राई हो जाएगा एक बार हम इसे चलाएंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, मिक्स कर लेंगे अदरक लहसुन के पेस्ट को प्याज के साथ और इसे भी हमें मीडियम लो फ्लेम पे करीब 2 से 3 मिनट तक फ्राई कर लेना है ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन खत्म हो जाए। तो हम इसे ढक के फ्राई करेंगे। 2 से 3 मिनट बाद कढ़ाई का ढक्कन हटा के हम इसे एक बार चला देंगे। तो अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो फ्राई हो चुका है प्याज के साथ। तो अब इस स्टेज पे हमें इसमें सारे सूखे मसाले ऐड करने हैं। तो फ्लेम को अब हम लो करेंगे और सबसे पहले मैं इसमें डाल दूंगी हल्दी पाउडर 1/4 छोटा चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच, नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो नमक हमने कोफ्तों में भी ऐड किया है इसलिए नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। धनिया पाउडर हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच, जीरा पाउडर आधा छोटा चम्मच, गरम मसाला पाउडर हम अभी नहीं इस्तेमाल करेंगे इसमें। और साथ ही साथ हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो मैंने यहाँ पे लिया है 2 से 3 बड़े चम्मच दही। इसे मैंने बिल्कुल अच्छे से फेंट लिया है। दही को बिल्कुल अच्छे से फेंट लीजिए, उसके बाद आप इसे इस्तेमाल कीजिए। तो ये दही मैंने डाल दिया है मसालों में। मिक्स करेंगे इसे बिल्कुल अच्छे से मसालों के साथ और फ्लेम को मैंने लो किया हुआ है और लो फ्लेम पे आपको इसे ढक के 7 से 8 मिनट तक फ्राई करना है, तब तक जब तक कि मसालों के ऊपर पूरा ऑयल ना दिखने लगे। तो मसालों को आपको बिल्कुल अच्छे से पका लेना है ताकि दही का कच्चापन चला जाए और मसाला भी बिल्कुल अच्छे से पक जाए। उसके बाद हम इसमें चिकन कोफ्ते डालेंगे। तो इसे मैं ढक देती हूँ और इसे हम ढक के फ्राई करेंगे और बीच बीच में कढ़ाई का ढक्कन हटा के आपको इसे चलाते भी रहना है ताकि मसाले बिल्कुल ना जले। 7 से 8 मिनट हो चुके हैं, मसाला बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है। कढ़ाई का ढक्कन हटाया मैंने, देख सकते हैं आप मसाले के ऊपर पूरा ऑयल आ चुका है। तो एक बार मैं मसाले को चला रही हूँ। तो मसाला हमारा बिल्कुल अच्छे से पक चुका है और अब इस स्टेज पे हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, यानी कि पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। हरा धनिया डाल देंगे हम इसमें बारीक कटा हुआ और साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, मिक्स कर लेंगे इसे एक बार। और अब हम इसमें डालेंगे चिकन कोफ्ते जो हमने बना के रखे हुए हैं। तो ये सारे चिकन कोफ्ते मैंने डाल दिए हैं। एक बार हम इसे स्पैचुला से मिला देंगे ताकि चिकन कोफ्ते अच्छे से ग्रेवी के अंदर डूब जाए। तो ये चिकन कोफ्ते को मैंने मिक्स कर लिया और इस स्टेज पे आपको फ्लेम को बढ़ा लेना है, लो से मीडियम लो कर लेना है और मीडियम लो फ्लेम पे आपको इसे ढक के पकाना है करीब 6 से 7 मिनट तक ताकि चिकन कोफ्ते के अंदर ग्रेवी बिल्कुल अच्छे से चला जाए। तो हम इसे ढकेंगे और ढक के पकाएंगे। तो 6 से 7 मिनट बाद मैंने कढ़ाई का ढक्कन हटाया और अब आप देख सकते हैं चिकन कोफ्ता करी बनके तैयार हो चुका है और इसकी ग्रेवी भी एकदम परफेक्ट बनी है। जब ये अच्छे से ठंडा होगा तो इसकी ग्रेवी और गाढ़ी हो जाएगी। तो अब हम इसे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। लास्ट स्टेज पे हमें इसमें ऐड करना है कसूरी मेथी पाउडर। तो इसमें मैं डाल देती हूँ आधा छोटा चम्मच ये कसूरी मेथी पाउडर। एक बार मैं इसे मिक्स करूँगी और ढक के मैं इसे मीडियम लो फ्लेम पे सिर्फ 1 मिनट तक पकाऊंगी ताकि जो कसूरी मेथी का अरोमा है वो चिकन कोफ्ते करी में अच्छे से आ जाए। तो इसे ढकेंगे और ढक के मीडियम लो फ्लेम पे सिर्फ 1 मिनट तक पकाएंगे। 1 मिनट हो चुका है, चिकन कोफ्ता करी तैयार है सर्व करने के लिए। तो फ्लेम ऑफ करेंगे और अब हम इसे निकाल लेंगे सर्विंग डिश में। और अब आपको दिखाने के लिए मैंने एक चिकन कोफ्ता प्लेट में ले लिया है। तो इसे मैं आपको कट करके दिखाऊंगी कि ये अंदर से कैसा बना है।
तो एक बार मैंने इसे बीच से चाकू से कट कर दिया। देख सकते हैं आप चिकन अंदर से बिल्कुल अच्छे से पक चुका है और नाइफ की मदद से मैंने इसे कट किया है और अब मैं आपको इसे स्पून की मदद से कट करके दिखा रही हूँ। देख सकते हैं आप ये अंदर से कितने अच्छे से पक चुका है और ये बहुत सॉफ्ट बना है और साथ ही साथ ये बहुत आसानी से भी कट जा रहा है, देख सकते हैं आप। और अब आप इसे सर्व कर सकते हैं गर्मा गर्म फुल्कों के साथ, स्टीम राइस या पुलाव के साथ। गर्मा गर्म चिकन कोफ्ता करी बनके तैयार हो चुका है और अब आप इसे सर्व कर सकते हैं रोटी, स्टीम राइस या पुलाव के साथ। तो आप भी इस रेसिपी को बनाइए, ट्राई ज़रूर कीजिए। और अगर आपको आज की मेरी बनाई हुई रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे दिए गए लाइक बटन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि मुझे उससे पता चल सके कि आज की मेरी बनाई हुई रेसिपी आपको कितनी अच्छी लगी। सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल मोहिनीज मील हब को। और अगर आपको आज का ये वीडियो रेलेवेंट लगा हो तो आप इसे शेयर कर सकते हैं अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। टिल देन, थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, बी हैप्पी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।